नमस्कार जय जगन्नाथ स्वागत करुच्ची मो यूट्यूब चैनल बेबीकेयर बाय सुनीता भूगोल्स को। आज ये संपूर्ण भिडटी शिशु मानकर उपरे शिशु मानकर थंडाकाश हबार कारण कौन चलतु जानिबा। आपण मैंने जानिथिबे शिशु को थंडाकाश होता है कारण इन्फेक्शन सीजन चेंज हेले घर सफा न रखिले घरे काहाकू थंडाकाश होइतिले शिशु जो खेलनाटी यूज करे ताकू सफा न कले आपणक हाथ भल भावर न धोइले आपणक घर सफा रखंतु बेबी जो खेलना दौरान ताकू भल भाव सफा रखंतु आपण बेबी को खाइबा को देले हाथ को भल भाव धोवंतु और बेबी जो कपड़ाटा पिंधाऊँ ताकू भल भाव सफा रखंतु। घरे काहाकू थंडाकाश हेले बेबी ठारू दूरेकी रुहंतु कारण यही सब इन्फेक्शन रु बेबी को थंडाकाश होता है। बेबी को भल करने लगी एक भिक्स आसे भिक्स बेबी स्क्रब यही स्क्रबटा को यही भिक्सटा को आपण लगाइले बेबीर थंडाकाश भल हेब किंतु यही जिनिसटा को केमिति लगाइबे आज मु आपण को कहिबी केमिति प्रॉपर वे रे लगाइबे को प्रकार लगाइले निहाती जरूरी। चलतु जानिबा शिशुर बयस 3 मास रु अधिक होइथिले एही भिक्सटा को लगाइबे। एही भिक्सटा को लगाइले किछि भी कष्ट दियानी शिशु सोइबा पूर्वरु एही भिक्सटा लगाइबे। शिशुर पादरे लगाइबे छाती रे पादरे कानरे पिठीरे लगाइबे। तापरे किछि तुलसी पत्र नियंतु एही पत्र को कुटी तार रस बाहर करी नियंतु किछि तुलसी पत्र नेबे ताधरे गोटे बाटी रे ताको भल भाव कुटी नेबे कुटी नेला परे तार जो रस बाहरिबो 1 चम्मच रस नियंतु रस नहीं एक पात्र रे रखंतु तापरे आपण किछि अदा नेबे अदा खंड को कुटी तार रस बाहर करी नियंतु। अदा बयस अनुसार कम बेसी करि पारिबे कारण आपण अधिका देले शिशुर तंटी पोड़ीबो तो सेथिपाई आपण बयस अनुसार कम बेसी करी नियंतु। अदा आउ तुलसी रस को मिक्स करंतु एथिरे 1 चम्मच बा अर्ध चम्मच महू रस नियंतु एहाकू भल भाव मिक्स करी शिशु को सोइबा पूर्वर सकाळे खाइबाकू दियंतु और संध्या बेले भी खाइबाकू दियंतु। एही रसटा को पीले शिशुर ठंडा भी भल होइथाय। आपण एहाकू खाली पेटरे खाइबाकू देबे मने रखंतु आपण सकाळे खाली पेटरे खाइबाकू देबे। तापरे 1 चम्मच जुआणी नियंतु ताकू तावारे भल भाबरे भाजी दियंतु एहाकू भल भाबरे भाजी गोटा जगार रखी नियंतु। तापरे आपण एथिरे किछि रसुण खंड भाजी दियंतु तावारे किछि रसुण खंड नहीं ताकू भी भल भाबरे भाजी नियंतु। भाजी देला परे एही दुईटा को मिक्स करी गोटे कपड़ा रे बांधी दियंतु बेबी सोईथिबा जगार रखी दियंतु एही बास्ना रे बेबीर ठंडा भल होइथाय। जदि एही वीडियोटी आपनको भल लागिला लाइक शेयर सब्सक्राइब निश्चिंत करंतु। मो आगो को आहुरी नुआ नुआ वीडियो बहुत आनिबी। रहिली नमस्कार।